बहुत मन लगला नृसिंहनाथ बुली जावार लगी। बाहरी पड़लु पदमपुर रास्ता दे पहुँचीगलु नृसिंहनाथ। सेन बुलाबुली कलु ठंडा ठंडा पानी पवन सते जिते थर देखले भी मन नहीं भरे। नेचर प्लेस थेसी ही एंता बुलाबुली कलु। बुलाबुली कर सारा पर तलके आसलु देखलु तो किसी ऐतिहासिक जिनिस बनाई जेनता कि महाभारत युद्धर वर्णना कराई। भोग खाला पर मन के शांति लगला।